आपकी दिक्कत सर, नेक में दर्द हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक एक साइड ही हो रहा है, इस साइड नहीं हो रहा, इस साइड है। और वो वर्कआउट के दौरान ही होता है, उससे पहले नहीं होता, उसके बाद नहीं होता। कितने टाइम से हो रहा है? ये सर परसों से हो रहा है मेरे को। अभी क्या गर्दन हिलाने में भी तकलीफ है? नहीं, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, अभी मैं ठीक हूँ। ऑलमोस्ट हल्का हल्का पेन महसूस हो रहा है, बट अगर मैंने एक्सरसाइज करी, कोई भी करी, देन मुझे फिर वापस होगा। कभी नाभि चढ़ना उतरना तो फील नहीं होता ना आपको? नहीं नहीं नहीं, ऐसा कभी नहीं होता। बैठो एक बारी। ओके। ठीक है। Relax, easy. खड़े ना। सीधा लेट। तो अपना नाम बताओ और अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताओ। मेरा नाम सर मनीष गर्ग है। मेरे नेक की दिक्कत थी, यहाँ पे गर्दन में एक साइड काफी ज्यादा तेज दर्द था 3-4 दिनों से। क्या हुआ था? सर पुशअप कर रहा था मैं। पुशअप कर रहे थे? पुशअप के टाइम पे हुआ। जनरली हम सबको बता देते हैं कि एक्सरसाइज करने से बॉडी के मसल और जॉइंट्स में थोड़ा बहुत स्ट्रेन आता है। आप कुछ नहीं करेंगे तो कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर दिक्कत हो रही है तो इसका मतलब आप कुछ मेहनत कर रहे हैं, तो ये एक नेचुरल चीज है। तो अभी जो हमने आपको एक सेशन दिया है, इसको कभी गर्दन मूव करके देखो कैसा लग रहा है? तो फ्री लग रही है? बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। हाँ, तो अभी सांस लेने में भी इजी हो गया? बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। चलो बढ़िया। किन्होंने भेजा आपको हमारे पास? सागर सर ने। सागर सर ने भेजा। चलिए, क्या बोल के भेजा है? ठीक कर देंगे? नहीं ठीक करेंगे? उन्होंने मुझे बताया था कि उनको थोड़ी सी दिक्कत थी, बट आपने एक बार उन्होंने सेशन लिया था आपसे, तो वो बिल्कुल अच्छा फील कर रहे हैं तब से। तो उन्होंने कहा आप एक बार जाओ, आप ठीक हो जाओगे, दोबारा जाओगे ही नहीं। चलो ठीक हो गए? जी बिल्कुल। चलो ओके।